बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपका भाई हमजा अजीज़ खान एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। फैसल हिल्स ए ब्लॉक के अंदर मौजूद हूँ और आज हमारी प्लिंथ बीम की कंक्रीट चल रही है। डिटेल देते हैं आपको इस प्रोजेक्ट के हवाले से। सबसे पहले प्रोजेक्ट को समझें, किस जगह का ये प्रोजेक्ट है ये बताते हैं। उसके बाद आगे हम बीम की तरफ चलेंगे, बीम की कंक्रीट की तरफ चलेंगे, आपको डिटेल से चीज़ें समझाऊँगा। कैमरामैन सबसे पहले बोर्ड के ऊपर डिज़ाइन दिखाए। 848C इस प्रोजेक्ट का नंबर है और ये डिज़ाइनर हाउस एक और हमारा बनने जा रहा है। व्यू आप देख सकते हैं इस प्लॉट से। 60 फीट रोड का प्लॉट है। हम आपको रोड दिखाने के बजाय यही कहेंगे कि आप मैप के ऊपर जाके देखें कि कितनी ज़बरदस्त आउट क्लास लोकेशन का ये प्रोजेक्ट है। एक्स्ट्रा लैंड वाला प्रोजेक्ट है। आपके इस 10 मरला के साथ ठीक ठाक एक्स्ट्रा लैंड आपको मिलती है। एक्स्ट्रा लैंड वाला हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद इस प्रोजेक्ट की आपको डिटेल दूं कि इस प्रोजेक्ट जो हम कर रहे हैं ये फिलिंग वाला प्रोजेक्ट था। फाइल्स की गई हैं, फाइल्स की वीडियो भी मैंने अपलोड की हुई है 848C की। कम से कम इसकी जो फाइल्स थी 24 फाइल कंफर्म इसकी हमने की हैं और आपको डिटेल भी साथ साथ आपको दिखा रहे हैं। आपको वीडियो साथ हम अटैच कर रहे हैं। 24 फाइल्स हमने इस प्रोजेक्ट की हैं और इस टाइम प्लिंथ बीम की कंक्रीट चल रही है। फैसल हिल्स के अंदर पिछले मेरे कम से कम इस टाइम 7 से 8 प्रोजेक्ट्स हैं और सब मैं कह सकता हूँ कि हिट लोकेशन के प्रोजेक्ट हैं अल्हम्दुलिल्लाह और कमाल की लोकेशन के प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें से एक ये प्रोजेक्ट भी है। और मैं एक चीज़ आपको ये भी कहूँगा कि फैसल हिल्स के अंदर जिस तरह का ये हम बीम डाल रहे हैं 6 सूत्र सरिये के साथ, लोग करते हैं 4 सूत्र का यूज़ कर लेते हैं, 5 का कर लेते हैं, लेकिन 6 सूत्र का ये पूरा सरिया है जिसके साथ हम ये बीम डाल रहे हैं। आप आगे विज़िट भी कर सकते हैं। आप आगे मेरी साइड जिस टाइम कंक्रीट चल रही है, आप जो लोग खड़े हैं वो तो देख रहे हैं, लेकिन हम कोशिश करेंगे आपको वीडियो के अंदर दिखाएं। आप ये देखें कि किस साइज़ का बीम है। लोग क्या करते हैं, जब पाइलिंग हो जाती है डायरेक्ट जो है दीवार करना, चुनाई करना भी स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, पहले हम प्लिंथ बीम कर रहे हैं। प्लिंथ बीम भी मैं आपको साइज़ बताऊँ कि 2 फुट का ये बीम है। पाइलों के ऊपर 2 फुट की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमारे स्ट्रक्चर इंजीनियर ने गाइड किया था कि आपने 2 फुट का बीम करना है और 6 सूत्र सरिये के साथ करना है। तो आप ये देखें कि पूरे घर में जहाँ जहाँ पे पाइल है, जहाँ जहाँ पे वॉल आनी है, वहाँ पे हमारा पूरे घर के अंदर 2 फुट का बीम चल रहा है। आप यकीन माने कि 6 सूत्र का सरिया हो और 2 फुट का बीम हो, मैं चैलेंज करने को फैसल हिल्स की मार्केट को तैयार हूँ। ये वो वाला चैलेंज नहीं है जो मार्केट के अंदर बाकी लोग कर रहे हैं, ये हकीकत वाला चैलेंज है कि इस तरह का जो बीम है अभी तक इस मार्केट के अंदर पूरा बीम जो है 6 सूत्र सरिये के अंदर बहुत, मैं कहता हूँ 100 अगर घर बन रहे हैं ना, 100 में से एक घर ने शायद किया हो, कोई भी नहीं करता जिस लेवल का ये हम बीम डाल रहे हैं। तो इसकी कंक्रीट की बात करें, सीमेंट बैग्स की बात करें, मैं आपको बताऊँ कि ये 10 मरला के अंदर इतना लेंटर के अंदर जो है आपका जो सीमेंट नहीं लगता 10 मरला की साइड के अंदर जितना इस बीम के अंदर लगेगा, क्योंकि 2 फुट का बीम है। लेंटर की क्या थिकनेस होगी, वो बहुत कम थिकनेस होती है, लेकिन ये देखें कि ये 2 फुट है। तो 2 फुट का मतलब क्या है कि आपको कम से कम मेरे ख्याल से जो इस टाइम इसके सीमेंट बैग जाने हैं 250 से 300 जाने हैं, मतलब इस लेवल का ये बीम किया जा रहा है। बाकी कॉलम वगैरह देखें, जो कॉलम का जो आप देखें जो उसके ऊपर भी सरिया इस्तेमाल किया गया, इसके ऊपर भी 6 फुट का सरिया है। ये जो आपका गिराज का आप कॉलम देखें, जो जगह पे कॉलम अगर कैमरा में दिखाए, और ये सबसे अच्छी बात बताऊँ कि ग्रेड 60 का हम सरिया यूज़ कर रहे हैं। बाकी अगर आप विज़िट करना चाहते हैं हमारी साइट को विज़िट ज़रूर करें कि किस मजबूती से हम काम कर रहे हैं। काम के अंदर हम कंप्रोमाइज़ नहीं करते, अपनी तरफ से नहीं करते। जो स्ट्रक्चर इंजीनियर गाइड करेगा, सॉइल टेस्ट के मुताबिक गाइड करेगा, उस तरह काम करेंगे। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी टीम जो है प्रोफेशनल है, जो ड्राइंग्स को समझती है, इंजीनियर लेवल की टीम है अल्हम्दुलिल्लाह। ड्राइंग में खुद भी सिविल इंजीनियर हूँ, हम खुद देखते हैं जो चीज़ इंप्लीमेंट करवानी होती हैं स्ट्रक्चर इंजीनियर के मुताबिक हम वो काम करते हैं। खुद से हमारी साइट के अंदर कोई काम नहीं है। आप बाकी कैमरामैन फिर एक दफ़ा क्लोज करके दिखाए। इतना बड़ा बीम, इतना बड़ा प्लेन्स बीम 10 मरला की साइड के ऊपर, मैं कहता हूँ अभी तक फैसल हिल्स के अंदर कम लोगों ने किया हुआ होगा। अल्हम्दुलिल्लाह ये एंड्रॉयड प्रॉपर्टीज़ ही कर सकती है और बर्दाश्त भी एंड्रॉयड प्रॉपर्टीज़ कर सकती है, मैं इतनी बात कह सकता हूँ। बाकी अगर आपने मेरी काम की क्वालिटी देखनी है, किस तरह का हम काम करते हैं, आप मेरी साइट आके विज़िट करें, साइट में चीज़ों को समझें, किस तरह खूबसूरती से काम किया जाता है, किस लेवल का हम काम कर रहे हैं। देखिए काम वो करें जो क्लाइंट के लिए मतलब कि 100 साल मतलब उसका घर हो, मतलब 100 साल तक भी उस क्लाइंट के लिए परेशानी ना हो, वो इस घर के अंदर रह सके। ठीक है ना, हम मतलब इस लेवल का काम करते हैं। तो बाकी आप हमारी साइट्स को विज़िट ज़रूर किया करें। ये नहीं कि जो मैं कह देता हूँ वो हरफ़ आखिर है।
बात वही है जो विज़िट करके आप देखेंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा लोग रब्ता करते हैं और कहते हैं कि जी आप हमें घर बना के देंगे। मैंने फिर भी वही बात की थी, देखें घर बनाने के लिए पैसे चाहिए होते हैं। अगर पैसे वो होंगे जिस लेवल का हम काम करते हैं तो हम ज़रूर आपका काम करेंगे, क्योंकि अच्छा काम करने के लिए जो है अच्छा रेट भी रिक्वायर्ड होता है। हम वो लोग नहीं हैं कि थोड़े से रेट के ऊपर भी काम पकड़ लें, हम कहें जी ठीक है जी हम काम करने को तैयार हैं, लेकिन इसमें नुकसान आपका है, हमारा नुकसान नहीं है। अच्छा रेट होगा, काम भी उस लेवल का होता है। बेहतर ये है कि कम रेट वाले काम बाकी भी जितने ठेकेदार काम कर रहे हैं, बेईमानी से बचने के लिए एक ही चीज़ यही है, रेट बेहतर ले ले, कम रेट के ऊपर काम ना पकड़ें जो आपके लिए बाद में परेशानी का बायस बने। तो ये थी जी आज की अपडेट। 10 मरला की हमारी कंस्ट्रक्शन साइट है, मैंने कहा साथ साथ आपको दिखाएं। ये फिर दोबारा कहूँगा, इस तरह का 2 फुट का बीम पूरे घर के अंदर जिस तरह का ये हम बीम कर रहे हैं, अगर किसी ने पाइल्स के बाद किया है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं कि हमने 2 फुट का बीम पाइल्स के बाद इस तरह का बीम किया। तो ये थी आज की आपकी दोबारा आपसे मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।